हे गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग काफ़ी बेहतर होंगे। तो गाइस, ये मेरा फर्स्ट मोटो व्लॉगिंग है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। मैं यहाँ पे भी पाटलिपुत्र में हूँ और गाइस ये मेरा फर्स्ट टाइम। ऐसे तो मैं पहले कर चुका हूँ, लेकिन जो माइक के साथ मैं पहली बार कर रहा हूँ, क्योंकि जस्ट अभी मैंने स्टार्ट किया है, तो मुझे कोई ख़ास एक्सपीरियंस है नहीं। लेकिन तभी मैं यहाँ पे फर्स्ट टाइम, क्योंकि शुरुआत मैं कर रहा हूँ और हर एक यूट्यूबर कभी ना कभी शुरुआत करता है, तो आज मैं भी शुरुआत में कर रहा हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं अभी अपने अपाची RTR 160 से यहाँ पाटलिपुत्र, जो कि खगौल में है, जो पटना एम्स दीघा एम्स एलिवेटर है, मैं वहीं पर हूँ। और तो सुनो कि चलो स्टार्टिंग करते हैं। मॉर्निंग का टाइम है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे भी कितना मौसम जो है, कितना अच्छा मौसम किए हुए है और धूप भी अच्छा यहाँ पे किया हुआ है। और अभी का जो मौसम है, इसमें हल्का हल्का ठंड भी, हल्का हल्का गर्मी भी, तो बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। और अभी मैं इसका स्पीड, अभी मैं कोई ख़ास स्पीड से नहीं, क्योंकि मैं नॉर्मली इतना ही स्पीड से मैं चलाता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 32, लास्टली मैं 50 तक मैं जाता हूँ, क्योंकि 50 के पार मैं नहीं जाता हूँ, क्योंकि अपाची तुरंत पिकअप यहाँ पे धर लेता है। तो इसलिए मैं ज़्यादा स्पीड से मैं गाड़ी नहीं चलाता हूँ। 50 का अकॉर्डिंग, 50-60 तक अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे चलाता हूँ, उसके आगे नहीं, क्योंकि डर बहुत बड़ी चीज़ है। डर का इज्जत करना चाहिए। किसी तरह कुछ गिर गया, हाथ पैर टूट गया, चलो भाई कि ज़िंदगी भर के लिए ब्लॉगिंग ख़त्म हो गया। ब्लॉगिंग के साथ बहुत सारे जो काम है वो सब भी ख़त्म हो जाएंगे। तो जो भी है, जो गाड़ी जो तेज़ चलाते हैं, तो कृपया करके न चलाएं, क्योंकि बहुत कुछ हो सकता है। जैसे मैं बोलूं, बहुत कुछ हो सकता है। तो सोचा चलो ब्लॉग स्टार्ट कर दिया जाए। और ये जो रोड है, काफ़ी बेस्ट रोड है, मोटो ब्लॉगिंग करने के लिए बेस्ट है। अगर आपको कुछ ब्लॉगिंग के समय कुछ अगर आपको बताना है, तो ना यहाँ पे ट्रैफिक है और ना यहाँ पे कोई नॉइज़ आता है। ऐसा कुछ यहाँ पे सिस्टम नहीं है। बिल्कुल अपना आराम से गाड़ी एक नॉर्मल आप स्पीड में आप चलाएं और अपना जो आपको बोलना है ब्लॉगिंग में, वो अपना आप बोल सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर जो कोतमा एक शहर है, एक गांव टाइप का, अभी मैं वहाँ पर हूँ। और देख सकते हैं कि जो सामने का जो अपार्टमेंट है, वो सामने में जो आपको जो दिख रहा है, वो काफ़ी हैवी अपार्टमेंट है, जो कि पुल पर से आपको डायरेक्ट आपको दिख जाएंगे। और ये जो है, ये बिहार का सबसे लंबा पुल हो गया, क्योंकि इसमें जाने का रास्ता अलग है और आने का रास्ता अलग है। देख सकते हैं कि ये 1 वे और ये आपका 2 वे हो गया। और पटना जाने के लिए ये शॉर्टकट रास्ता हो गया। अगर आपको पटना PMCH, गांधी मैदान, अशोक राजपथ, जो कि गांधी मैदान के जस्ट बगल में है, और वहाँ अगर आपको जाना है, तो ये जो रोड है काफ़ी शॉर्टकट पड़ेगा, काफ़ी बेहतर ये रोड है। आपको तुरंत मरीन ड्राइव से सीधे आप निकल जाएं, तो आप तुरंत पटना जंक्शन, गांधी मैदान, PMCH, NIT, हर एक जगह आप पहुंच जाएंगे। तो ज़्यादा मुझे ये रोड तो मुझे बहुत बेस्ट लगती है। और अगर आप भी ये रोड पे आते हैं, और जितने भी जो ब्लॉगर हैं, और भी जो पटना में जो बहुत सारे जो ब्लॉगर हैं, तो ज़्यादा इसी रोड पे शूट करते हैं, क्योंकि ये रोड काफ़ी बेहतर रोड है। और वो कहीं भी जाना हो तो ये रोड से वो अपने आप चल जाते हैं। थोड़ा सा तो गाइस साउंड में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम जो माइक है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन फिर वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। तो गाइस, मैं यहाँ पे अलग अलग तरह का, अलग अलग जगह का मैं यहाँ पे ब्लॉग, मैं ट्रैवल करने वाला हूँ। जितना भी जो पटना का जो काफ़ी फेमस जगह या और कहीं बाहर, वो सब जगह मैं यहाँ पे आपको अपने चैनल पे सब मैं आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो मेरे चैनल के साथ ज्वाइन हो जाए। और गाइस, अगर आप चैनल पर नए हैं तो ये सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, क्योंकि इस तरह का जो मोटो ब्लॉगिंग है और इस तरह का जो अपना
डेली व्लॉग है वो मैं आपको देता रहा। बहुत सारे जो अलग अलग जो ब्लॉगर रहते हैं वो भी कभी ना कभी स्टार्ट करते हैं, तो आज मैं भी उन्हीं से इंस्पायर होके बहुत सारे ऑनलाइन के साथ ऑफलाइन काम भी करना बहुत ज़रूरी है। ऑनलाइन का तो भाई कोई भरोसा नहीं है कि आज है कल नहीं है, इसलिए ऑनलाइन ऑफलाइन भी काफ़ी ज़रूरी है। ऑफलाइन कहीं ना कहीं आप लोग काम करें, जैसा कि मैं यहाँ पे मेरा एक शॉप है, किचन स्टोव, किचन अप्लायंस का स्टोव है, मैं वहाँ पे मैं वर्क में करता हूँ। तो गाइज बस यही सब जो इम्पोर्टेंट बात है वो मैं आपसे मैं शेयर कर दूँ। और गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे व्लॉगिंग मोटो व्लॉगिंग करते करते मरीन ड्राइव के पास आ गया और पता भी नहीं चला। तो देख सकते हो सामने मरीन ड्राइव है, मैं यहाँ के आपका कुछ सीन है, लोकेशन है, वो मैं आपको मैं देता हूँ। तो गाइज आप सिनेमैटिक आप इंजॉय करें। तो गाइज फाइनली हम चलते हैं अपने शॉप पर, क्योंकि टाइम हो चुका है। और गाइज हमारा फर्स्ट जो व्लॉग है वो भी हमारा कंप्लीट हो चुका है, और मैंने यहाँ पे हर एक चीज़ टेस्ट कर लिया। क्योंकि ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है तो थोड़ा सा आवाज़ में दिक्कत हो सकती है, तो गाइज उसके लिए आई एम सॉरी। क्योंकि ये मेरा पहला एक्सपीरियंस था जो कि काफ़ी बेहतर रहा और काफ़ी अच्छा लगा आज मोटो व्लॉगिंग करने में। तो इसी तरह से गाइज मैं आपको व्लॉग में आपको देता रहूँगा, मोटो व्लॉगिंग या पर्सनल व्लॉग, लाइफ स्टाइल, वो सब मैं आपको देता रहूँगा। और गाइज अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ये सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, क्योंकि इस तरह का जो व्लॉग है वो मैं आपको देता रहूँगा। और गाइज अब हम चलते हैं घर पे, क्योंकि शॉप खोलने का वक्त हो चुका है। तो गाइज फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।